सिरोही के जिले भर में बिपरजॉय का असर देखने को मिला है। बीते 36 घंटे से बारिश का दौर जारी है। जिले के शिवगंज क्षेत्र में पूरा परिसर जलमग्न नजर आया, जिससे आमजन को परेशानियों का सामना करना पड़ा। और ये सब्जी मंडी शिवगंज का मार्केट है, जो देखिए नुकसान ही नुकसान। गोल्ड प्लाजा के उड़ गए पेपर। अपनी दुकान संभाली भाई। और ये सब्जी मंडी में सभी के बोर्ड बैनर सभी के उड़ के, और ये पाल सोची वही हो गया हीरो। पहले भी कही कि नहीं जाऊं कोई मैं चुप रह जा।